नमस्कार। फर्स्ट गियर कभी सही उठेगा, कभी आधे में अटक जाएगा। कभी कभी फर्स्ट गियर उठाने में इंजन के अंदर टकराने की आवाज़ आती है। मनीलाल विश्वकर्मा। हर एक ऑटो में यह प्रॉब्लम कभी न कभी आता ही है और 90% इस प्रॉब्लम का एकदम से छोटा सा कारण होता है। एक बोल्ट अगर ढीला हो जाए तो ये प्रॉब्लम आ सकता है और इसके वजह से कितने लोगों का गियर बॉक्स मैकेनिक खोल के रिपेयर कर दिए। हजारों रुपया उनका खर्चा हो गया। एक दिन पूरा गाड़ी गैरेज में खड़ी थी। रिपेयरिंग करने के बाद जब गाड़ी चलाना चालू किए तो प्रॉब्लम ज्यों की त्यों, कुछ फर्क नहीं पड़ा। और मैकेनिक का जवाब था कि भाई हमने तो काम कर दिया, नहीं समझ में आ रहा है। तो इस वीडियो में मैं आपको वही बताने वाला हूँ कि सबसे पहले आपको इस बोल्ट को चेक करना होगा। उसके बाद आगे का जो भी उसका रिपेयरिंग का काम होगा वो फिर बाद में करवाएं। तो इसे आप खुद से चेक कर सकते हैं। और वो कैसे चेक करेंगे, आप कहाँ से चेक करेंगे, आपको कैसे पता चलेगा और इसके वजह से आगे और क्या दिक्कत आ सकती है, ये सारी बात मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और अगर इसे पहले चेक नहीं कर लिए, इस बोल्ट को अगर टाइट नहीं करवा दिए तो आपका जो गाड़ी, आप अगर कहीं भी बीच रास्ते में वह बोल्ट अगर गिर गया ना तो गाड़ी उसी जगह पर फिर गियर नहीं लेगी और न तो आगे बढ़ेगी। एक बार एक गाड़ी में यही प्रॉब्लम हुआ था और उसको बाद में बीच रास्ते पे गाड़ी रुक गई। बाद में उसमें, जबकि आपको भी पता है, आप तो गाड़ी के लाइन में ही हैं, आपको सब पता है। बहुत ऐसा भी जगह है जिस जगह पर दूर दूर तक ऑटो पार्ट्स का दुकान और गैरेज मैकेनिक नहीं मिल पाते हैं। तो वहाँ पे ऐसे जगह पे अगर गाड़ी बंद हो जाएगी, इंजन तो चालू रहेगा, इंजन नहीं बंद होगा, लेकिन गाड़ी का जो गियर लेने का सिस्टम है गियर का, वो काम नहीं करेगा और गाड़ी फिर आगे नहीं बढ़ेगी। एक बार ऐसा केस आया था और उस जगह पे मैं खुद जाके उस बोल्ट के जगह पे स्क्रू ड्राइवर डाल के गाड़ी गैरेज तक लेके आया था। इसलिए मैं चाहता हूं कि हर एक जानकारी मैं आप सबसे शेयर करूं और आप सबकी जानकारी जो है, नॉलेज, वो बढ़ते जाए। कभी आप ऐसे सिचुएशन में फंसें तो आप खुद से उसे ठीक करें या समझें, या आप जान सकें कि क्या प्रॉब्लम इसमें है। तो चलिए वीडियो में देखते हैं कि कैसे इसे खुद चेक करें और अगर वह दिक्कत नहीं है तो उसके आगे दूसरा क्या आप चेक कर सकते हैं और कैसे ठीक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले आप गाड़ी गियर में कर लें, गाड़ी बंद करके और गाड़ी गियर में करें। बंद गाड़ी में, खड़ी गाड़ी, बंद गाड़ी और गाड़ी फर्स्ट गियर डाल दें। और ये होने के बाद में अब गाड़ी को ऐसे खड़ी रहने दें। गाड़ी गियर में है, बंद है गाड़ी। अब पीछे की तरफ चले जाएंगे और पीछे की तरफ जाके पीछे की डिग्गी खोलेंगे। अब यहाँ इंजन, यहाँ पर देखिए, इंजन के पास जो एकदम नीचे यहाँ पर जो है वही है फाउंडेशन का बोल्ट और पूरी कलाकारी इसी बोल्ट के ऊपर होती है। यह बोल्ट अगर लूज होगा, ढीला होगा तो ही ये प्रॉब्लम आएगा। सारा दिक्कत है बोल्ट से। और इसे चेक करने का ये तरीका है, गाड़ी गियर में है, गाड़ी को इस तरह से आगे पीछे धक्का करें। अगर बोल्ट ढीला होगा तो इंजन ऊपर नीचे की तरफ हिलेगा।
ये है इसका चेक करने का तरीका। और इसके बाद में अगर ये ढीला है तो आपको दूसरी तरह से कैसे इसे चेक करें, देखिए गाड़ी को इसके लिए आपको ऊपर उठाना होगा। ये गाड़ी उठाने के बाद गाड़ी के नीचे यहाँ पर वो बोल्ट दिख रहा है, यहाँ पर जो बोल्ट दिख रहा है वही बोल्ट है। अगर ये बोल्ट टाइट है, इसमें दिक्कत नहीं, फिर आपको कफ चेक करना है। अगर कफ ढीला होगा तो भी ये प्रॉब्लम होगा, अगर कफ भी टाइट है तो आपको गियर बॉक्स के अंदर तो ही काम करना होगा, अगर कफ ढीला नहीं है तो आपने देख लिया कि किस तरह से एक छोटी सी मिस्टेक के लिए, वो कहावत है ना कि खोदा पहाड़ निकला चूहा, तो छोटी सी मिस्टेक के लिए इतना बड़ा प्रॉब्लम लग रहा था और इतना सारा पैसा और समय बर्बाद हो रहा था। तो दोस्तों इसी तरह की वीडियो मैं आपको देता रहूँगा और आप हमारे साथ जुड़े रहिए। और इस वीडियो में बस इतने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।